आज पता नहीं कहाँ से ये तोता उड़ते हुए हमारे छत पे आ गया। मैंने इसे देखा तो ये कोने में बैठकर सो रहा था। मैं इसके पास गया लेकिन ये उड़ा नहीं, तो मैं भागकर नीचे आया और उन सबको बताया कि हमारे छत पे एक तोता आ गया है और वो उड़ भी नहीं रहा है। यह सुनते ही सभी उसे देखने के लिए भागने लगे। मम्मी तो अपना खाना छोड़कर ही उठ गई और छत पे आके सभी लोग उस तोते को देखकर इतना खुश हो गए जैसे खजाना मिल गया हो। मैंने कहा बेचारे को लग गई होगी इसलिए नहीं उड़ रहा है। मम्मी ने कहा चल नीचे ले चल इसे। मैंने कहा मुझे थोड़ा बहुत डर लगता है क्योंकि एक बार गाँव में एक तोते ने मुझे काट लिया था। मम्मी ने कहा चल डरपोक देख मैं पकड़ती हूँ। बचपन में बहुत जख्मी तोते सही करके उड़ाए हैं। मम्मी ने बहुत